नमस्कार। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे चैनल के योगा में। आज हम बात करेंगे सूर्य भेदी प्राणायाम की। सूर्य भेदी प्राणायाम अर्थ ये होता है कि हम सूर्य की जो ऊर्जा है उसको अपने अंदर आत्मसात करेंगे इस प्राणायाम के द्वारा। दोस्तों, सूर्य भेदी प्राणायाम करने से पहले हम थोड़ा इसके बैकग्राउंड के बारे में आपको बता दें। हमारे शरीर में वैसे तो 72,000 से ज़्यादा नाड़ियाँ हैं, लेकिन 3 मुख्य नाड़ियाँ हैं जो कि इड़ा, पिंगला और सुषुम्ना। बाएं साइड को लेफ्ट नोस्ट्रल को इड़ा बोलते हैं, इसको चंद्र नाड़ी बोलते हैं। इंग्लिश में इसे फेमिनाइन या क्रिएटिव प्रिंसिपल बोलते हैं। राइट साइड को, राइट नोस्ट्रल को पिंगला बोलते हैं, इसको सूर्य नाड़ी भी बोलते हैं, इसको मैस्कुलिन या एनालिटिकल प्रिंसिपल बोलते हैं। और सुषुम्ना नाड़ी जो कि सेंटर में होती है, हमारे स्पाइन के सेंटर में, उसको बोलते हैं ग्रेसियस प्रिंसिपल। तो ये इन नाड़ियों का जो काम होता है वो हमारे शरीर में ऊर्जा का प्रवाह करना होता है, एनर्जी को फ्लो करना होता है। तो ये जो 3 मुख्य नाड़ियाँ हैं, इनसे सारी नाड़ियाँ हमारे शरीर में निकली हुई हैं, इनसे ही उनका विकास हुआ है। तो जो ऊर्जा का फ्लो करने का काम होता है, ये मुख्य तरह से 3 नाड़ियाँ होती हैं, करती हैं। तो आज हम बात करेंगे पिंगला की, मतलब सूर्य नाड़ी की। सूर्य का काम क्या है? जैसे आप जानते हैं, सूर्य यानी एनर्जी, अग्नि, सूर्य तेज होता है सूर्य में। तो उस तरह से हम अपने शरीर में इस प्राणायाम के जरिए तेज लाएंगे। दोस्तों, आपने देखा होगा अपने आसपास, अपने परिवार में, या खुद भी महसूस किया होगा कि सुबह जब सोकर उठते हैं तो शरीर सुस्त रहता है, आलस्य रहता है, बहुत लोगों को सर्दी जैसा रहता है, नाक जाम रहती है, छींक आती है। ये सब कारण क्या है कि जब हम सोते हैं तो हमारी जो चंद्र नाड़ी होती है वो एक्टिव रहती है, वो शीतलता का प्रतीक है। तो हमारे शरीर में ठंड ज़्यादा हो जाती है। फिर जब हम उठते हैं तो उसको मॉर्निंग सिकनेस बोलते हैं। तो ये जो प्राणायाम है, सूर्य भेदन प्राणायाम, उसमें बहुत ही लाभकारी है। इसके अलावा इसके और भी बहुत फायदे हैं जो मैं बाद में बताऊंगा आपको। पहले देख लेते हैं सूर्य भेदन प्राणायाम कैसे करते हैं। सूर्य भेदन प्राणायाम करने के लिए हम किसी भी कंफर्ट आसन में बैठ जाएंगे। पद्मासन सबसे कंफर्टेबल होता है, उस आसन में बैठ जाएंगे। ध्यान रखेंगे स्पाइन सीधी होनी चाहिए, ऐसे गलत है, ये स्पाइन सीधी होनी चाहिए। ध्यान मुद्रा में सामने देखेंगे, आंख बंद करके पूरे शरीर को शिथिल छोड़ देंगे और श्वास लेंगे। नॉर्मल जब तक श्वास ना आ जाए तब तक कुछ नहीं करेंगे, केवल बैठ के श्वास पे ध्यान देंगे और देखेंगे कि धीरे धीरे श्वास हमारी छोटी हो जाएगी और नॉर्मल श्वास हो जाएगी। इसके बाद हम विष्णु मुद्रा बनाएंगे। देखिए, ये इन दोनों अंगुलियों को, तर्जनी और मध्यमा को, यहाँ पे अंगूठे के डिप में यहाँ पे हम टच करेंगे। दोनों उंगलियाँ सीधे रहेंगी, अंगूठा सीधा रहेगा। इसमें हम क्या करेंगे कि इन दोनों उंगलियों से बाएं नोस्ट्रल को हम दबाएंगे, इस तरह से ऐसे करेंगे। देखिए, ऐसा बहुत लोग ऐसा करते हैं, तो क्या होता है कि ऐसे करने पे, इस तरह से करेंगे तो ये थक जाएंगे ज़्यादा, इसलिए जितना कंफर्ट हो उतना ही करिए। अब देखिए, ऐसे कंफर्ट है आपको, ये इस तरह से, और लंबी गहरी श्वास लेंगे। देखिए, ये ध्यान मुद्रा रहेगा। और श्वास जब लें तो इतना सहज और सरल हो, आवाज़ बिल्कुल नहीं आनी चाहिए। यहाँ तक कि आपके पास बैठे हुए कोई व्यक्ति, उसको भी पता न चले कि आप प्राणायाम कर रहे हैं या क्या कर रहे हैं। धीमे धीमे सांस लें। जब सांस पूरी तरह से फेफड़े में भर जाए तो राइट नोस्ट्रल को अंगूठे से दबा लें और फिर धीरे धीरे लेफ्ट नोस्ट्रल से सांस छोड़ दें। ये एक चक्र हुआ। फिर इसी से करेंगे।
सूर्य भेदन प्राणायाम मतलब राइट नोस्ट्रल से श्वास लेंगे, लेफ्ट से छोड़ेंगे। देखिए अनुलोम विलोम क्या होता है, राइट लेफ्ट लेफ्ट राइट होता है, लेकिन इसमें सिर्फ राइट से ही श्वास भरेंगे और लेफ्ट से छोड़ेंगे। श्वास धीमे धीमे ही भरें और धीमे धीमे ही छोड़ें, तभी इसका फायदा होगा। राइट नोस्ट्रल से श्वास लेंगे, लेफ्ट से छोड़ेंगे। ये हो गया सूर्य भेदी प्राणायाम। अब बात करते हैं इसके फायदे की। तो दोस्तों ये आपको मॉर्निंग सिकनेस से दूर करता है। लो ब्लड प्रेशर वालों के लिए बहुत ही अच्छा ये प्राणायाम है। आपके शरीर में डाइजेस्टिव फायर बढ़ाता है, तो आपका डाइजेशन परफेक्ट होता है। ये प्राणायाम आपको एक्सट्रोवर्ट बनाता है, मतलब बहिर्मुखी बनाता है। अंतर्मुखी व्यक्ति वो होते हैं जो कि समाज से ज़्यादा तालमेल नहीं बैठा पाते, तो ये प्राणायाम आपके अंदर एक एनर्जी का फ्लो करता है, तो आप समाज से तालमेल बैठाते हैं। जो लोग मंद बुद्धि के होते हैं, जिनको सामाजिक या सांसारिक व्यवहार में कठिनाइयाँ प्राप्त होती है, लोगों से मिलना जुलना उनको थोड़ा तकलीफ होती है, उनके लिए ये प्राणायाम रामबाण है। ये प्राणायाम करेंगे वो तो एनर्जी का फ्लो होगा और बाहरी दुनिया से वो तालमेल बहुत अच्छे से बैठा पाएंगे। इसके अलावा दोस्तों जिनको हाई ब्लड प्रेशर है, हार्ट का कोई रोग है, एपिलेप्सी यानी मिर्गी की बीमारी है, वो लोग इस प्राणायाम को अवॉइड करें। तो दोस्तों ये था सूर्य भेदी प्राणायाम। प्राणायाम का अर्थ होता है प्राण को आयाम देना। प्राण यानी एनर्जी, आयाम मतलब विस्तार, एनर्जी का विस्तार करना। तो इस प्राणायाम को आप जितना, कोई भी प्राणायाम हो, चाहे सूर्य भेदी हो, अनुलोम विलोम हो या कोई भी प्राणायाम हो, आप ध्यान दीजिए श्वास लेने की जो प्रक्रिया हो वो बहुत ही स्लो हो। पूरी तरह से श्वास आपके शरीर में भर जाए, फिर उस तरह से छोड़े, वो भी बहुत ही स्लो हो, तभी आपके प्राण को आयाम मिलेगा, तभी वो सत्य रूप में प्राणायाम होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, बेल आइकॉन दबा दें ताकि वीडियो की जो नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। नमस्कार।